आजकल कपड़ों से लेकर फोन सब कुछ ट्रांसपेरेंट हो रहे हैं, तो इसीलिए हमने मंगाई ये दो अनोखे ट्रांसपेरेंट गैजेट। पहला है ये स्पीकर जिसके आर पार आप क्लियरली देख सकते हो। 1300 रुपए में इसके साथ एक माइक भी आता है। कराओके बनाकर इससे गाने गाना हो या चिल्ला चिल्ला कर 10 रुपए किलो टमाटर है ऐसे भाजी बेच सकते हो। इसके प्राइस चेंज है। नेक्स्ट है ये 2-in-1 TWS ट्रांसपेरेंट ईयरबड्स दिए हुए हैं जो कि रंगीन लाइटों के साथ में टाइप सी लाइटनिंग केबल के साथ में पावर बैंक बन के फोन को चार्ज भी कर देगा। आपको इन दोनों में से कौन सा प्रोडक्ट पसंद आया कमेंट में बताएं।